तो दोस्तों आज हम देखेंगे कि एक सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का हम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं और किस तरह से हम सेमी ऑटोमेटिक मशीन यूज़ कर सकते हैं। ये एक एलजी की वॉशिंग मशीन है जो कि सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इस ऑटोमेटिक मशीन का हम इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ कुछ बटन्स दिखाई दे रहे हैं आपको। ये बटन्स हैं, आपको मैं थोड़ा नज़दीक से दिखाऊंगा। ये स्पिन टाइमर, ये है ड्रेन सिलेक्टर, उसके बाद ये है वॉश टाइमर और ये है वाटर सिलेक्टर। पहले आपको कुछ करना नहीं है, आपके काम का मेन चीज़ ये है कि वॉश टाइमर, आपको कितनी देर तक अपने कपड़े चलाने हैं वॉशिंग मशीन में, उसके लिए आप टाइमर सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं ये 3 मिनट के लिए यहाँ सेट कर दिया है मैंने, और उसके बाद 3 मिनट के बाद ये घूमता रहेगा और 3 मिनट के बाद ये ऑफ हो जाएगा। सेकेंड बटन जो ये है वाटर रिंसिंग, आपने कपड़े धो लिए हैं, उसके बाद आपको पानी निकालना है तो उसके लिए आपको बाल्टी से निकालने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली ये वाटर ड्रेन स्विच करेंगे और आपका पानी पीछे से जो इसमें ड्रेन पाइप है उस वहाँ से निकल जाएगा। उसके बाद ये जो आता है ये हमारा है स्पिन टाइमर। स्पिन टाइमर ये यहाँ जो ड्रॉयर लगा हुआ है जो कपड़े सुखाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इस ड्रॉयर को मैं आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ। ये ड्रॉयर में आप कपड़े डालने के बाद आप इसको ऑफ करते हैं और ये बटन टाइमर के लिए घुमाते हैं तो ये टाइमर ऑटोमेटिकली स्टेप बाय स्टेप घूमता, सारे कपड़े आपके यहाँ पे ड्राई हो जाते हैं कुछ ही देर के बाद। सो टाइमर का यहाँ इस्तेमाल ये है कि आप जितने समय के लिए चाहे उतना टाइमर इस्तेमाल करिए। यहाँ से ये पानी के लिए आपको एक नली दी गई है जिसमें आप अपना वाटर पानी यहाँ पर लगा सकते हैं, जिससे कि डायरेक्टली आपकी मशीन जो है इसमें चली जाएगी। राइट, पानी यहाँ आएगा डायरेक्टली आपका। आप ये यहाँ से वाटर सिलेक्ट कर सकते हैं, ये स्पिन और वॉश। ये स्पिन या वॉशिंग के लिए आपको पानी सिलेक्ट करना है तो आप वॉश के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। आप स्पिन हो रही है मशीन तो उसके लिए आप ये यहाँ से पानी सिलेक्ट कर सकते हैं। इस प्रकार हम देखेंगे कि हम ये किस तरह से सेमी ऑटोमेटिक मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। बहुत सी गाँव की महिलाएँ और जो नई नई वॉशिंग मशीन आती है छोटे शहरों में, वहाँ इस्तेमाल करने के लिए ये काफ़ी अच्छा वीडियो है। तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल नहीं आता है, आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं। ये इजी है। थैंक यू दोस्तों।